अभी कुछ दिन पहले एमपी में एक कफ सिरप ट्रेजेडी हुई जिसमें 20 से ज्यादा बच्चों की डेथ हो गई कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप की वजह से, क्योंकि उस कफ सिरप में 48% से ज्यादा डाइथिलीन ग्लाइकोल मिला हुआ था। डाइथिलीन ग्लाइकोल की वजह से उन बच्चों की किडनी फेलियर हुई और उन बच्चों की डेथ हो गई, और जिन बच्चों की डेथ हुई उनकी एज 5 साल या उससे कम थी। इसके बाद कई सारे इन्वेस्टिगेशन की गई और कोल्ड ड्रिफ्ट बनाने वाली कंपनी श्रीसन मेडिकल्स के ओनर एस रंगनाथन को अरेस्ट कर लिया गया। यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन एक बात मैं आपको बताता हूँ, जब भी कोई मेडिसिन मार्केट में लॉन्च होती है पब्लिक के लिए तो उन मेडिसिन को गवर्नमेंट से अप्रूवल लेना पड़ता है। जैसे स्टेट लेवल पे स्टेट एफडीए दैट इज स्टेट ड्रग कंट्रोलर उन मेडिसिन को अप्रूव कर सकता है, और नेशनल लेवल पे सीडीएसओ ऑर्गेनाइजेशन होती है जो कि उन नई मेडिसिन को अप्रूव कर सकती है, और ये ऑर्गेनाइजेशन सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आती है। स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के अप्रूवल के बाद ही वो मेडिसिन मार्केट लेवल पे लॉन्च की जाती है आम पब्लिक के लिए। एमपी में डबल इंजन बीजेपी गवर्नमेंट है, मतलब स्टेट में भी बीजेपी गवर्नमेंट है और नेशनल लेवल पे तो बीजेपी है ही, लेकिन फिर भी उन 20 से ज्यादा हिंदू मासूम बच्चों की डेथ हो गई बीजेपी सरकार के होते हुए। वो मासूम बच्चे जो हमारे देश का फ्यूचर हो सकते थे, और ये सो कॉल्ड हिंदू बीजेपी गवर्नमेंट हिंदुओं की रक्षा की बात करती है जो 20 से ज्यादा मरने वाले उन मासूम हिंदू बच्चों को नहीं बचा पाई। हिंदू सच में खतरे में है भाई।